कांसी, जिसके कांसी हो जाती है उसके लिए खुर वो ज्यादा चलती है ना कांसी, हाँ हाँ उसके लिए हल्दी जो अपन यूज में लेते हैं खाने में, हाँ। वह और गुड़, गुड़। हाँ उसको एक कटोरी में या किसी में भी उसको डाल के, पानी डाल के, हाँ और उसको गर्म कर लो। हाँ गर्म करके फिर उसको छान लो, हाँ छान के उससे पी लो, हाँ। पी के सो जाओ। सो जाओ। उसके बाद पानी नहीं पीना है। नहीं।